नमस्कार दोस्तों, BR हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी जुकाम से बचने के लिए एक घरेलू नुस्खा बताती हूँ। बहुत बेहतर जुकाम के लिए आप 5 तुलसी के पत्ते लें, 5 दाने काली मिर्च के लें और 5 लौंग, 1 बड़ी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ी सी अदरक और थोड़ी सी अजवाइन लें। इसे 1 गिलास पानी में उबाल लें। जब ये पानी 1/4 रह जाए तब उसे छान लें और उसे पी लें। अगर बच्चे इस पानी को ना पी पाएं तो उन्हें थोड़ी सी मिश्री डाल दें। बहुत बेहतर जुकाम में आपको एक साथ ही इसमें फायदा होगा। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।